बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं छोटे गोश्त की यखनी, जो कि सर्दियों के मौसम के लिए इसे बनाना बहुत ज़रूरी है और इसे इस्तेमाल करना भी हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है ताकि सर्दी से बचा जा सके। इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, यहाँ पे हम लोगों ने तकरीबन हाफ़ केजी जो गोश्त है छोटा, उसमें पानी डाल के हम लोगों ने तकरीबन आप लोगों ने 1.5 लीटर पानी डाल के उसको चूल्हे पे रख देना है। यहाँ पे हम लोग इसमें 1 टेबल स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और उसके साथ यहाँ पे 1 टेबल स्पून ही हमारे पास साल्ट है। और यहाँ पे मेरे पास हल्दी पाउडर है, वो भी 1 टेबल स्पून है। और यहाँ पे मेरे पास अदरक है तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब कटा हुआ। और यहाँ पे ब्लैक पेपर भी 1 टेबल स्पून है, वो हम इस तरह से ऐड कर लेंगे ये सब कुछ। इस तरह से आप लोगों ने इन तमाम मसाला जात को अच्छे तरीके से मिक्स कर देना पानी में। यहाँ पे हमने तकरीबन 1 घंटे के लिए अपने गोश्त को टेंडर होने के लिए यानी गलने के लिए छोड़ देना है, ऊपर से ढाँप देना है। यहाँ पे तकरीबन आधे घंटे के बाद हमने इसको चेक किया है। अभी हमारा गोश्त थोड़ा सा अभी इसमें है कसर, इसलिए हम लोग इसको दोबारा से ढाँप के रख देंगे आधे घंटे के लिए दोबारा से। तो यहाँ पे हमारा गोश्त जो है वो अच्छे तरीके से टेंडर हो चुका है। अब हम लोग इसको डिश आउट कर लेंगे। यहाँ पे हम लोगों ने एक बाउल में यखनी इस तरह डाल ली थी सूप, और यहाँ पे हम लोग अब आपको टेस्ट करके बताते हैं। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी तैयार हुई है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।